इसका हम रिपेयर करना सिखाते हैं आपको। कैसे रिपेयर होता है। हाँ, ये हमारे हरकेश भाई साहब हैं और C384 सेक्टर 10 में इनका एड्रेस है। यहाँ पे आप इन्वर्टर, यूपीएस, स्टेबलाइजर, बैटरी चार्जर और क्या क्या आप रिपेयर करते हैं। बैटरी चार्जर और ई रिक्शा चार्जर। और तो चलो दोस्तों, आज हम बैटरी चार्जर कैसे रिपेयर होता है वो हम देखते हैं। तो दोस्तों, हमने ये देखो बैटरी चार्जर का ढक्कन ओपन कर लिया है। अब हम देखेंगे इसमें फॉल्ट क्या क्या है। तो हम ये चेक करते हैं, पहले फ्यूज चेक करेंगे। ये देखो इसका फ्यूज पहले डैमेज है, शॉर्ट हो गया है। तो हमें चेक करना है कहाँ से शॉर्टिंग है। हमने पीसीबी ये बाहर हमने निकाल लिया है। तो अब हम एक एक पॉइंट चेक करेंगे कहाँ से क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसको क्या बोलते हैं, रेक्टिफायर है। तो जैसा कि अभी मीटर में आप देख सकते हैं रेक्टिफायर ओके दिखा रहा है। जैसा कि हमने अभी बताया रेक्टिफायर का 2 पॉइंट ओके हैं और 2 पॉइंट शॉर्ट है। और दोस्तों, जब भी चार्जर ओपन करें तो कैपेसिटर डिस्चार्ज करना ना भूलें, नहीं तो आपको 240 की जगह 440 का झटका लग सकता है। पा रहे हैं आप कि हम मोसफेट चेक कर रहे हैं। मोसफेट फ़िलहाल तो अभी ठीक दिख रहा है। नहीं, शॉर्ट है। एक मोसफेट शॉर्ट है, एक ओके है। और हमें क्या क्या करना है अभी देखना है। पहले बाहर निकाल के चेक करेंगे, तभी हमें एग्जैक्ट पता चलेगा कि मोसफेट शॉर्ट है या कहीं और से आगे से शॉर्टिंग है। तो दोस्तों, हम मोसफेट बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे ही निकलता है तो बाहर चेक करेंगे और आपको आगे बताएंगे कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है।